बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आने वाले वक्तों में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ वक्फे से मज़ीद बारिशों की पेशगोई की जा रही है। कहीं मुतदिल बादल रहेंगे तो कहीं मौसम साफ रहेगा। आने वाले वक्तों में शदीद तर बादल और बरसने के इम्कान हैं। लाहौर, फैसलाबाद, गुजरात, गुजरांवाला, मियांवाली, सखर बखर के इलाकों में शदीद बारिश होने के इम्कान हैं। यहाँ पर मगरबी हवाओं का सिलसिला चल रहा है जो कि आने वाले वक्तों में शदीद तर बादल का एक नया वस्ती पैमाने से आने वाले बादल जो कि सब पंजाब और मुख्तलिफ इलाकों में बादल बनने के इम्कान हैं। तो देखा जाए शदीद तर ज़्यादातर टम्परेचर में कमी रहेगी और आने वाले वक्तों में मानसून का सिलसिला बना रहेगा। संग्राम में भी अभी तक शदीद गर्मी के बावजूद मौसम ठंडा होने के मुतबादल ज़्यादा हैं।